तो मेरी फोर्ड का टायर चेंज हो रहा है। अभी मैं MRF का लगवा रहा हूँ, ZLX टायर। तो चारों नए टायर लग रहे हैं। एक ये टायर हो गया रेडी। ये मशीन है जो टायर को निकाल रही है रिम से। और इसके वाल भी नए लग रहे हैं क्योंकि वाल पुराने हो गए हैं। नया वाल लग गया। तो 2 टायर गाड़ी के रेडी हो गए हैं हमारे। उनकी व्हील बैलेंसिंग भी हो गई है। अच्छा, उसमें पता चलता है वो इसके नाम है ना, जिसका मानना है इसका। तो क्या बताया? अच्छा हाँ, इसमें लेज़र से अच्छा मार। उधर स्टूल के पास है ना वो, देखिए ये आउटसाइड है, उस तरफ 0 है, इसका आउटसाइड 20 ग्राम इधर मार्किंग भी आता है। हाँ इधर इतना और लेज़र मार कर रहा है हाँ, वहाँ वो पे। डजर है। हाँ, छोटा सा। सो ये अभी ओके आ गए हैं। सो व्हील बैलेंसिंग ने 20 ग्राम लगाने के बाद ये ओके कर दिया, तो ऑटोमेटिकली ये ओपन हो गया है और टायर हो गया है रेडी अब गाड़ी में लगने के लिए। ये दिया है टायर रोटेशनल। टायर को कैसे बदलना है फ्रंट व्हील ड्राइव में, रियर व्हील ड्राइव में, और अगर स्टेपनी को भी यूज़ कर रहे हैं बारी बारी तो। वह भार्गवी का यहाँ पार्टी चल रहा है ना। सो फाइनल प्रिपरेशन, गाड़ी का व्हील अलाइनमेंट चेक हो रहा है यहाँ पे। और ये गाड़ी यहाँ पे खड़ी है, चारों पहियों पे लगा दिए गए। यहाँ पे ये सिस्टम दिखा रहा है। यहाँ पे डिग्री का डिफरेंस दिखाया है।